तो गाइस आज मैं तुम लोग को टिप देने वाला हूँ आखिरी जोन में चिकन डिनर कैसे करते हैं। तो आप लोग को करना कुछ नहीं, एक नोट किया पहले। अबे साले किल झेल दिया बे, मेरा भाग यार। क्या बताऊँ यार, किल झेल दिया। कोई बात नहीं गाइस, तुम लोग वापस टॉपिक पे आते हैं। तो आखिरी जोन में चिकन डिनर कैसे करना है, आप लोगों को करना कुछ नहीं, बस कैम करना है। जितना हो सके उतना ज़्यादा कैम करिए, जैसे कि हम लोग कर रहे हैं। और ये बंदा कर रहा, आखिरी बंदा है। इसकी बुआ की शादी है क्या जो यहाँ लेटा हुआ स्वागत में ना रखा बे। उठ, देखा गया। बस आप लोग को भी ऐसी चिकन डिनर करना है, कैंप कर गए।